السلام علیکم ناظرین کٲشر خبرنامہ ہیتھ چھس بہٕ ساحل امین تہندس خدمتس منز حاضر تہ خبرن ہند تفصیل زاننہ برونہ اکھ نظر چن خاص خاص خبرن پیٹھ جموں کشیر مز کورونا وائرس کار بدستور جاری 2351 نئی معاملہ برونہ کن انتظامیہ طرف لوکن احتیاط ورتنچ اپیل کورونا وائرس مد نظر تھوت جموں کشیر مز ہفتہ وار لاک ڈاؤن نفاذ کئی علاقن مز بند ذمہ دارو طرف لوکن افواس کرنچ اپیل سرینگرس مز محکمہ صحت طرف پریس کانفرنس سنز موجود صورت حال دوران احتیاط ورتنچ سٹھوئی ضرورت ڈائریکٹر ہیلتھ سروسز کشمیر تو کورونا وائرس مد نظر تھوت انتظامیہ طرف ٹیسٹنگ مہم مزید تیز ٹی آر سی ایس مز قائم کرنا آمتس سینٹرس حوالہ لوکو طرف تشویش اظہار لائف کیئر ملٹی سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل امرتسر سے لیڈنگ آرتھوپیڈک ڈاکٹر ڈاکٹر راجیش کمار کریں گے منعقد او پی ڈی 15 اور 16 جنوری بون جوائنٹ اور اسپائن کے لیے سری نگر میں ہڈیوں میں جوڑوں کی کسی بھی تکلیف کے لیے آج ہی اپوائنٹمنٹ بک کریں وزٹ ہارٹ اسکرین کیمسٹس اینڈ ڈراگسٹس ایس ڈی کمپلیکس اقبال پارک سری نگر کال 9796164580 جموں کشیر مز یت پریت دوہ کورونا معاملن مز اضافہ وچھنے چھ یوان تت چھ پتمن 24 گھنٹن دوران جموں کشیر مز 2351 نئی کورونا معاملہ برونہ کن آمت یت دوران جوم صوبس مز 113 تہ کشمیر صوبس مز 1072 نئی کورونا معاملہ برونہ کن آئے جموں کشمیر انتظامیہ طرف یت کورونا معاملن مز کمی انس حوالہ ضلع سطحس پہ سخت قدم تلنے چھ آمت تت چھ آز جوم صوب کس ضلع جومس مز 100 تہ 500 ادھمپورس مز 1 تہ 5 راجوری مز 34 ڈوڈاس مز 24 کٹھواس مز 69 سامباس مز 93 کشتواڑس مز 23 ضلع پنچس مز 35 رامبنس مز 3 تہ ریاسی مز 42 نئی کیس برونہ کن آمت یل زن کشمیر صوب کس ضلع سرینگرس مز 100 تہ 24 ورملس مز 400 تہ 61 بڈگامس مز 400 تہ 16 پلوامس مز 77 کپوارس مز 117 اننت ناگس مز 2 ہتھ 17 بنڈپورس مز 117 گاندربلس مز 21 کلگامس مز 17 تہ ضلع شپینس مز 4 کورونا کیس برونہ کن آئے یپر انتظامی کیو ذمہ دارو تو ماہرو طرف لوکن اپیل کرنے آمت تم گھن احتیاط ورتنس مز انتظامیہ اتھواس کریں یت زن صورت حال مزید سنگین سپد سرینگرس مز آز محکمہ صحت طرف پریس کانفرنس سنز کرنے آمت یت دوران ڈائریکٹر ہیلتھ سروسز کشمیرن کورونا وائرس حوالہ کات کران وون ز لوکن پز محکمہ طرف جاری کرنے آمتن حکم نامن پہ سختی سان عمل کریں یت زن پنن تو دویمن لوکن ہنز حفاظت یقینی بناونے یی آج کا جو ہم نے یہ بہت ہی ایک امپورٹنٹ موضوع ہے ایک امپورٹنٹ چیز ہم نے لوگوں کو بتانی ہے کیونکہ یہ جو تھرڈ ویو کا سلسلہ اب سٹارٹ ہو گیا آپ سبھی لوگوں کو پتا ہے یہاں زیادہ جو لوگ ہیں ہوم آئسولیشن میں رہیں گے کیونکہ آپ دیکھیے کہ جو بھی ہمارے پازیٹیو آ رہے ہیں یا تو ایسمپٹومیٹک ہے ان کو کوئی سمٹم ہی نہیں ہے یا مائلڈ سمٹمز ہے اس لیے آج ہم نے یہ سمجھا کہ اپنے اے سی ایس صاحب شری ویویک بھردواج جی کے ڈائریکشنز پہ ہم نے یہ لوگوں کو سمجھانا ہے کہ آئسولیشن میں کیا کیا کرو گے آپ کیونکہ مجھے جو لگ رہا ہے اوور آل جو میڈیکل ایکسپرٹس کہہ رہے ہیں یہ ویو زیادہ مائلڈ جو ماڈریٹ ہوگا یا ایسمٹومیٹک ہوگا تو آئسولیشن پہ زیادہ دھیان دینا پڑے گا ہمیں باقی جو میڈیکل ٹریٹمنٹ ہے چاہے کسی بھی لیول پہ ہے اس پہ ہمارے ڈاکٹرز ہیں میڈیکل ٹیمز ہیں گورنمنٹ لگی ہے آکسیجن ہے ہر کوئی چیز ہے تو میں یہ آپ کے ساتھ اس لیے شیئر کرتا ہوں 6M کا ہم نے خیال رکھنا ہے مکسنگ مانیٹرنگ میڈیسن میلز مائنڈ سیٹ اینڈ ایکٹیویٹی موومنٹ ٹوورڈز ہاسپٹل یہ جو ایکسپرٹس نے ڈیوائز کیا ہے کہ اگر کوئی گھر میں رہے گا تو کیسے رہے گا جو ہی کوئی پازیٹیو چاہے اس کو سمٹم ہوں گے یا نہیں ہوں گے تو آئسولیشن میں جانا ہے اگر گھر میں جگہ ہے ویل وینٹیلیٹڈ ہونا چاہیے آئری روم ہونا چاہیے اگر واش روم اٹیچ ہو تو وہ زیادہ اچھا ہے تو یعنی کہ ان کو اپنے کو آئسولیٹ کرنا ہے اور خاص کر دے ہیو ٹو سٹے اوے فرام ایلڈرلی گھر میں کوئی بزرگ ہے اس سے بھی دور رہنا ہے کسی کو کوموربیڈیٹی ہے اس سے دور رہنا ہے پریگننٹ کوئی لیڈی ہے اس سے دور رہنا ہے بچوں سے دور رہنا ہے سب سے دور رہنا ہے اس کے بعد
आइसोलेशन के बाद जो और एक इम्पोर्टेंट चीज है वो है मॉनिटरिंग, यानी कि अगर एक पॉजिटिव केस निकला ये अपने आप को कहाँ रखेगा, कैसे रखेगा, क्या करेगा। मॉनिटरिंग में टेम्परेचर आता है, ये देखना है कहीं फीवर तो नहीं है, दिन में 3-4 बारी वो फीवर चेक कर सकता है, उसको माइटल्स मॉनिटर करने है और कुछ और चीजें देखनी है। जो सिम्टम्स अगर किसी को खांसी नहीं है, खांसी लगे ज्यादा परसिस्टेंट कफ होगा या ब्रेथलेसनेस लगे उस टाइम कंसर्न है, अदरवाइज जब तक ये एसिम्टोमेटिक है, माइल्ड सिम्टम्स है, टेम्परेचर भी उसका अगर हायर लेवल पे होगा ही लेकिन बहुत ज्यादा नहीं है और बहुत दिन नहीं रहेगा, उसके लिए वो पैरास्टामॉल ले सकता है, मेडिसिन ले सकता है। और हमारे हर एक डिस्ट्रिक्ट लेवल पे इवन डिविजनल लेवल पे भी कॉल सेंटर से अपने डॉक्टर को कॉल कर सकता है। उसके बाद जो मील्स का है, यानी कि इसमें खाना खाना बहुत जरूरी है, अच्छा खाना जरूरी है, प्रोटीनिशियस डाइट होना चाहिए, जैसे कि एग है, मीट है, सोया बीन्स खा सकता है और लो कार्बोहाइड्रेट। मगर एक चीज मैं जरूर बोलूंगा कि पानी बहुत लेना चाहिए और आजकल जो विंटर है गर्म पानी ले लें, गर्म पानी ले लें, खाना हेल्दी रखे, आइसोलेशन में रहे, उसके बाद एक पॉजिटिव माइंडसेट वो भी बहुत जरूरी है। अगर आपको अपनी इम्यूनिटी बूस्ट करनी है, इम्यूनिटी पॉजिटिव माइंडसेट से बूस्ट हो जाती है, उनको ये कि एक्सरसाइज करे, योगा करे, अपना कोई अपने रिलीजन के हिसाब से अपने तरीके से वर्शिप करे, टाइम उससे उनका उसका टाइम भी निकलेगा और उनके लिए एक्सरसाइज, ये माइल्ड एक्सरसाइज बहुत जरूरी है, कमरे में ही घूमे, कुछ और भी करे लेकिन एक्टिविटी करे। उसके बाद मूवमेंट टूवर्ड्स हॉस्पिटल जो बहुत इंपॉर्टेंट है, हालांकि ये सारी चीजें जो है घर में करी जा सकती है, इसको खुद भी एक ये जो पेशेंट है इसको भी खुद भी एक जो वेल बीइंग आएगी, सपोज 2-3 दिन इसको खुद को लगेगा नहीं मैं मुझे अभी तक लॉस ऑफ एपेटाइट था, मैं खाना नहीं खा पाता था, अब मैं खा रहा हूँ, मुझे फीवर था कम हो गए, इसको खुद भी ये लगेगा हाँ मैं ठीक हो रहा हूँ। इन चीजों पे नजर रखती है। लेकिन आइसोलेशन में कोई अगर ये क्या देखा गया एक दिन दो दिन है, ओ, कुछ नहीं हुआ यार आप ठीक हो, सभी लोग आते और उसी रूम में घुस जाते हैं या घर वालों में, ऐसा नहीं करना है, मेहरबानी और मेहरबानी करके ऐसा ना करें। बराबर एक हफ्ता ये आइसोलेशन में रहे, पूरा घर वालों से दूर रहे, चाहे कोई रिलेटिव आता है, कोई आता है बाहर से ही खबर पूछी करे या फोन पे करे या वीडियो कॉल करके करे, लेकिन इसको 8 दिन ये एहतियात लेना पड़े। जम्मू कश्मीर में यति पत्मो कैंसो दो पे कोरोना मामलों में इजाफ वुन आव तो इंतजामिया तरफ टेस्टिंग अमल तो वैक्सीन मुहिम तेज करने अलावा हफ्तवार लॉकडाउन अमल में अन्न ऐलान कर आव तक आज जम्मू कश्मीर हिंदिस प्रेत बाजरस में लॉकडाउन असर वुना आम यह दौरान कई जायन पे सिविल इंतजामिया तो पुलिस जिम्मेदारों तरफ दुकानदार तो आम लूकन वन जम गोपीजन पे अमल कर सतजामी किस वन पे अमल कर लूकन हि हिफाजत यकीनी बना ये हफ्तवार लॉकडाउन अमल मज अन हवाल लूको तरफ पन्न ख्याल इजहार करान वन आव इंतजामिया तरफ तुलना आमत कदम लूकन हिं हिफाजत यकीनी बना बाप तुलना आमत तु कई दुकानदारों तरफ वन आमत अचानक लॉकडाउन अमल मज अन सिहद रोजगार मुतासर सपदन खदश कि बाय द ऑर्डर ऑफ डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट डोडा सैटरडे और संडे शनिवार और रविवार नॉन एसेंशियल मूवमेंट पर कंप्लीट रिस्ट्रिक्शन लगाई गई है, पाबंदी लगाई गई है। इसके मद्देनजर सभी दुकानदार अपनी अपनी दुकानें आज से बंद रखें शनिवार और रविवार सैटरडे और संडे, सिवाय मेडिकल शॉप्स के नॉन एसेंशियल मूवमेंट पर पाबंदी लगाई गई है। सभी दुकानदार अपनी अपनी दुकानें बंद रखें। जो भी दुकानदार इस ऑर्डर की वायोलेशन करेगा, जो भी आवाम इस ऑर्डर की वायोलेशन करेगी उस पर कार्रवाई की जाएगी। मास्क लगाएं, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें, बिना वजह घरों से बाहर ना निकले, भीड़ भाड़ वाली जगह एक जगह इकट्ठे ना हो। सभी लोग कोरोना वायरस के फैलाव के मद्देनजर एडमिनिस्ट्रेशन से कोऑपरेट करें, बिना वजह घरों से बाहर ना निकले, मास्क लगाएं, सोशल डिस्टेंसिंग का
सयाती मुकाम गुलमर्ग मज इन वाल सयान हिफाजत यकीनी बनाने हवाल ये गोड़े इंतजामिया तरफ कई संजीद कदम तुल् आमुत तत कुंजर टंगमर्ग मज अमे हवाल खसूसी टेस्टिंग सेंटर कायम कर आमुत यह दौरान सयान हिंद टेस्ट अमन मज अन पत् तिम गुलमर्ग गु इजाजत दिन ये जन सयाव तरफ अमि कदम खबर मकदम करान वन आमुत इंतजामिया तरफ सयान हज हिफाजत यकीनी बनाने हवाल यह कदम तुल् आमुत तो सयान तज इंतजामिया अथवास कर जो अभी जो कर रही है ये बहुत अच्छी बात है और ये होना ही चाहिए, जिससे क्या छोटे छोटे जो जिसको भी माइनर है उसका उसके लिए भी एक क्लियर हो जाए कि क्या होना चाहिए, उसकी ट्रीटमेंट आगे चले तो उसके लिए भी फायदा ही है आगे जाए। अब सब सब आम लोग के लिए भी सीखे, यहाँ लोकल पब्लिक है उसको भी उसके अपने बाहर के आने वाले लोग से अपना कोई तकलीफ न हो वो इसके लिए अच्छी बात है। ये जो कर रहे हैं वो बहुत अच्छी बात है। मनीषा पारे, हम लोग बम्बई से आए, बराबर है, जरूरी है, बहुत सेफ्टी के लिए अभी सबको जागना ही चाहिए और सब जगह पर ये करवाना ही चाहिए, टेस्ट करवाना ही चाहिए। जो ये उठाया कदम के टेस्ट के लिए बहुत अच्छा उठाया है, इससे क्या है ये वेरिएंट है जो ज्यादा फैलेगा नहीं और इससे फर्क ही पड़ेगा, अच्छा बहुत अच्छा कर रही है जम्मू कश्मीर की सरकार, सही कोविड टेस्ट होना चाहिए ताकि सारे सेफ रहे, स्टे सेफ। बिल्कुल बिल्कुल सही है, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारी टूरिस्ट प्लेस है, काफी जगह से लोग आते हैं, तो ये बहुत अच्छा है क्योंकि यहाँ के भी लोगों के लिए सेफ्टी है और सबके लिए है, तो इसके जितनी हम सावधानी बरते हैं उतना अच्छा है। यहाँ पे जो भी करें वो अपना टेस्ट तो जरूर करा करके आए, हम कोविड का हमने डबल डोज वैक्सीनेशन भी ले रखा है और साथ में हमने टेस्ट भी करा रखा है अपना ऑलरेडी आने से पहले, तो सबको ये करा के आना चाहिए। इंतजामिया तरफ ये मौजूद सूरत हाल नजर तल थे टेस्टिंग अमल मजीद तेज कर आमुत, यह दौरान कई जायन पे खसूसी टेस्टिंग सेंटर तयम कर आमुत, तत टी आर सी श्रीनगर मज कम कर आम सेंटरस मज इन वाले लूको तरफ वन आमुत टेस्टिंग हिंदिस नावस पे लूकन हिंद जिंदगी खिलवाड़ कर गुलिस्तान न्यूज सत कर एक नौजवान वोनमुत जोदवई नमिस निश सैंपल टेस्टिंग बापत हासिल कर आव, ताहम तमिस मुतलिक मुलाजमो तरफ जो रिपोर्ट कार्ड फराहम कर आमुत यथ मज कोरोना मनफी हावन आमुत। अगर मैं एबसेंट था तो मेरी सैंपलिंग कहां से हुई और मेरा टेस्ट रिपोर्ट क्यों बना? तो विदाउट सैंपलिंग मेरा पहला टेस्ट रिपोर्ट ये रहा और उसके बाद उनका जो जवाब था जो वहां पे अहदेदार है उनका जवाब ये था, पहले तो वो आर्ग्यू करते काफी ये है इग्नोरेंट है उनका बिहेवियर अच्छा नहीं है उनका, तो दूसरी बार वो ये कहते हैं कि आप एबसेंट थे यहाँ पे हमने आपको बुलाया, जबकि मैं यहीं पे हूँ आप भी सुन पा रहे हैं मैं यहीं पे था और इन्होंने जब मुझे बुलाया और मेरे हाथ में ये टेस्ट रिपोर्ट थमा दिया जबकि मेरा टेस्ट हुआ नहीं। उसके बाद दूसरा टेस्ट रिपोर्ट 15-20 मिनट के बाद मेरा ये आता है, दूसरी बार ही बुलाते हैं और ये मेरा दूसरा टेस्ट रिपोर्ट है जबकि मेरा टेस्ट हुआ ही नहीं। दूसरी बार दोनों दफ़ा मेरी सैंपलिंग नहीं हुई, दो बार ही इन्होंने मेरे टेस्ट रिपोर्ट नेगेटिव दिए। ये यहाँ पर बड़ा एक स्कैम चल रहा है, ये टेस्टिंग करते हैं नहीं करते, इस पर काफ़ी शक है मुझे और इस पर मुझे लगता है कि गवर्नमेंट को एक संजीदा नोटिस लेना चाहिए, एलजी साहब को, डिवकॉम साहब को और जो हेल्थ डिपार्टमेंट के डीसी साहब को, उनको इस पर काफ़ी संजीदा नोटिस लेके इनके खिलाफ कार्रवाई करनी चाहिए क्योंकि ये बहुत बड़ा धोखा चल रहा है यहाँ पे लोगों के साथ, लोगों की जिंदगी के साथ ये खेल रहे। सूबाई इंतजामिया तरफ ये कोरोना मामलों में इजाफ सपदन पत हस्पताल में ओपीडी सर्विस मुअत्तल करने का ऐलान करना आव, तो लूकन तिबी सहूलियत आयतन थाने बापत ऑनलाइन नंबर जारी करना आई, तत श्रीनगर के हस्पताल में इन वाले मरीजों तो तीमारदारों तरफ वन आमुत ये एक तरफ हुकूमत तरफ हुकुमनाम जारी करना आव, तत दोम तरफ मरीजन तो तीमारदार सठा मुश्किल वेतरन पेवान, ये जन तीमारदारों तरफ वन आव जोदव इंतजामिया तरफ जारी कर आमत फोन नंबर पे कॉल कर कोशिश कर ताहम कंस तख्स सरफ कॉल रसीव कर। कुलगाम से आया था, लास्ट टाइम इन्होंने मुझे टाइम दिया था कि वार्ड नंबर 6 रूम नंबर 21 ओपीडी में आपको जाना है क्योंकि हमारा जो पेशेंट था उसको स्ट्रोक आया था, तो उसकी वजह से उन्होंने फिर लिखा था जो शॉर्ट स्टे एडमिशन टिकट पे उन्होंने लिखा था नेक्स्ट सैटरडे आपको जाना है ओपीडी में रूम नंबर 21 में, तो हम सुबह निकले हैं 7 बजे घर से, तो अभी हम ओपीडी पहुंचे, ओपीडी में हमें एंटर अलाउ नहीं किया, बोला ओपीडी बंद हुआ है, बहुत सारे मुश्किलात है। देखिए सुबह 7 बजे से निकलना वो भी चले कलान में, ना सुबह गाड़ी मिली ना कुछ, हमें फिर गाड़ी करनी पड़ी, उनको हमने 4,000 दिया उन्होंने यहाँ पे छोड़ा, यहाँ पे हमें ओपीडी में अलाउ नहीं किया। अब किसी डॉक्टर ने देखा, जूनियर डॉक्टर ने, उसने मेडिसिन लिखी, अब पता नहीं, वो बहुत तरह के मुश्किलात आते हैं।
देखिए वो जो गवर्नमेंट जो ऑर्डर करता है वो दैट्स ओनली फॉर्मेलिटीज, वो फॉर्मेलिटीज होती हैं, बाकी वैसा कुछ नहीं होता है। पेशेंट जब भी कॉल करता है नीदर ना कोई रिसीव करता है ना कोई रेस्पॉन्ड मिलता है। कोई गवर्नमेंट जो ऐसा जो डिसीजन लेती है उस डिसीजन से ऑनलाइन मोड पे फिर ट्रीटमेंट नहीं मिलता है, पेशेंट को केयर नहीं मिलता है जैसे ऑफलाइन मोड पे मिलता है। जिले गांधरबलस मे एहतियाज इंतजामी के अफसरों तरफ लूकन तो दुकानदार वन तम ग लाकडाउन अमल मज अन हवाल इंतजामिया अथवास कर मुकामी लूको तरफ वन आमुत इंतजामिया तरफ अचानक लाकडाउन अमल मज अन हवाल ऐलान करना आमुत यम कि आम लूकन सठा मुश्किल वेतरन पे ग्यारह बजे तकरीबन 10:30 बजे अचानक ऐलान हुआ है कि लॉकडाउन हो रहा है, इसकी पालन करें। पुलिस सड़कों पर आ गए और उन्होंने अपना काम शुरू किया कि लॉकडाउन करवाया। जहां तक आम लोगों का ताल्लुक है, अचानक जो गवर्नमेंट ने फैसला लिया है, एडमिनिस्ट्रेशन ने फैसला लिया, वो सरासर गलत है, क्योंकि लोग बाहर निकले हैं, उनका ट्रांसपोर्ट का कोई इंतजाम नहीं है। लोग देखे यहाँ पर भी परेशान है, गाड़ी का कोई इंतजाम नहीं है, ट्रैफिक हर तरफ से रोका गया है और यहाँ मार्केट भी बंद किया गया है। जो कि जैसा कि अगर गवर्नमेंट को करना ही था, उनको कल ही करना था ऐलान, आज सवेरे कोई नहीं निकलेगा। हम इसकी पालन करते हैं, अगर कोविड केस ज़्यादा बढ़ते हैं तो इसके पालन करना ज़रूरी है। लोगों से भी यही अपील की जाती है कि केसेस बढ़ने की वजह से घरों में ही बैठे प्रेफर करें, घरों में बैठने के एमरजेंसी की सूरत में ही बाहर निकले। और जहाँ तक कारोबारी इंडस्ट्रीज का ताल्लुक है, उनको भी यही अपील की जाती है कि वो अगर एसेंशियल सर्विस चालू रहेंगे वहाँ कोविड के पालन एसओपीज को फॉलो करें और मास्क वगैरह का इस्तेमाल करें ताकि इस बीमारी। नाजरीन कशर खबरनाम जारी, इतने तजारती वक्फ़।